ये रुखसाना हमारी वाइफ है, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। इनको भिलाई में हम दिखा रहे थे, लेकिन वहाँ प्रॉब्लम ये थी कि वो ठीक नहीं हो रहा था। इनको प्रॉब्लम, इनकी बॉडी शेक कर रही थी और इनको लगातार खांसी आ रही थी। यहाँ पर डॉक्टर जावेद परवेज़ के अंडर में मैंने ILS हॉस्पिटल में दिखाया, वहाँ पर वो पूरी तरह से ठीक हो गई और आज हमको डिस्चार्ज भी मिल रहा है और हम जा रहे हैं।